अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अरसलान अहमद है और आप देख रहे हैं अरसलान टीवी। दोस्तों, परिंदे दुनिया के सबसे खूबसूरत और जेंटल क्रिएचर होते हैं। आप सोच रहे होंगे कि परिंदों को किसी से क्या ख़तरा हो सकता है। ये देखने में खूबसूरत तो होते हैं, लेकिन इनकी ताकत का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के 10 ख़तरनाक तरीन परिंदों के बारे में बताऊंगा। तो शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल अरसलान टीवी को और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोस हासिल करने के लिए। नंबर 10, पिठोई। दोस्तों, निबोगनी के लोग सालों से इस परिंदे से बचते आ रहे हैं क्योंकि ये देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। लेकिन पिठोई दुनिया का वो वाहिद परिंदा है जिसके जिस्म पर जहर पाया जाता है और इसमें ख़तरनाक न्यूटॉक्सिक्स होते हैं। इसकी पूरी स्किन में जहर भरा होता है और ये वही जहर होता है जो डॉट मेंढकों की जिल्द पर पाया जाता है। लेकिन मज़े की बात यह है कि इस परिंदे की बॉडी इसमें जहर पैदा नहीं करती। ये जो जहरीले कीड़े मकोड़े खाता है, इसकी वजह से इसके जिस्म पर जहर आ जाता है। अगर कोई इस परिंदे का शिकार करके इसको खाना चाहेगा तो ये मौत का सबब बन सकता है। नंबर 9, ब्रीडेड विर्चुअल। दोस्तों, इस परिंदे को लेमरगियर भी कहा जाता है। दोस्तों, ये परिंदा देखने में बहुत खौफनाक लगता है। इस परिंदे की 80% खुराक हड्डियों पर मुश्तमिल है, लेकिन हैरत की बात यह है कि ये हड्डियों को मुंह में तोड़ नहीं सकता और ये अपने शिकार को आसमान से नीचे फेंकता है, जिससे इसकी हड्डियां टूट जाती हैं और इसके बाद ये नीचे आकर शिकार को खाता है। इस खतरनाक विर्चुअल को ईवल बर्ड भी कहा जाता है। नंबर 8, ग्रेट हॉर्न ऑल। दोस्तों, ग्रेट हॉर्न ऑल उल्लुओं की सबसे बड़ी नस्ल है और ये साइज़ में नॉर्मल उल्लुओं से बड़ा होता है और ये उल्लू बहुत जल्द गुस्से में आ जाता है। इसका वज़न सिर्फ 1 किलोग्राम होता है। इसके पंजों में बहुत ताकत है और ये अपने पंजों से इंसान के सर और मुंह को बहुत नुकसान पहुंचाता है। नंबर 7, ऑस्ट्रेलियन मैगपाई। दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन मैगपाई दरमियाने साइज़ का ब्लैक एंड वाइट परिंदा है और इस परिंदे का जब ब्रीडिंग सिस्टम होता है तो ये बहुत ख़तरनाक हो जाता है और इंसानों पर हमला कर देता है। इंटरनेट पर ऑस्ट्रेलियन मैगपाई इंसानों पर हमला करते हुए काफ़ी बार देखा जा सकता है और ये परिंदा ज़्यादातर साइकिल पर सवार इंसानों पर हमला करता है। नंबर 6, क्राउन ईगल। दोस्तों, क्राउन ईगल को आसमानी चीता भी कहा जाता है। ये परिंदा अपने से बड़े जानवरों का शिकार करता है। इसका वज़न 5 किलोग्राम होता है। ये ज़्यादातर अफ्रीका में पाया जाता है। ये दुनिया का सबसे ख़तरनाक परिंदा है। ये ज़्यादातर बंदरों, खरगोशों और हिरन जैसे जानवरों का शिकार करता है। इसके पंजों में इतनी ताकत होती है कि ये बंदर की खोपड़ी को आसानी से तोड़ सकता है और इस परिंदे ने एक बार 7 साल के बच्चे पर हमला कर दिया, जो किसी राहगीर की वजह से इस बच्चे की ऑलमोस्ट जान बच गई। नंबर 5, हार्पी ईगल। दोस्तों, हार्पी ईगल दुनिया के ख़तरनाक परिंदों में से एक है जिसने एक इंसान का भी शिकार किया है। इस परिंदे का वज़न 9 किलो होता है और ये 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जब अपने शिकार को पकड़ता है तो इसे बहुत नुकसान पहुंचाता है और इसके पंजों में इतनी ताकत होती है कि वो अपने शिकार की हड्डियों को कुचल देता है। इसके पंजों की गिरफ्त इतनी मजबूत होती है कि शिकार फौरी तौर पर हलाक हो जाता है। हार्पी ईगल दुनिया के खतरनाक परिंदों में 5वें नंबर पर है। नंबर 4, पेराग्रीन फैल्कन। दोस्तों, बाज शातिर परिंदों में से एक है। इसे आसमान का मास्टर भी कहा जाता है। इसकी हंटिंग स्किल्स इसको दुनिया का खतरनाक शिकारी बनाती हैं। छोटे परिंदों, चूहों, खरगोशों, चमगादड़ों और रेप्टाइल इवंस को अपनी नज़र आसमान पर रखनी पड़ती है कि कहीं से फैल्कन न आ जाए। फैल्कन दुनिया का सबसे तेज़ परिंदा है। इसकी रफ्तार 380 किलोमीटर होती है और ये जब शिकार करता है तो इतनी तेज़ रफ्तार में आता है कि पता ही नहीं चलता कि हुआ क्या है। नंबर 3, म्यूट साउंड्स। दोस्तों, म्यूट साउंड्स को हंस भी कहा जाता है। ये एक समंदरी परिंदा होता है। देखने में ये परिंदा बहुत ही खूबसूरत लगता है, लेकिन ये बहुत एग्रेसिव है और अचानक हमला कर देता है। इसका वज़न 15 किलोग्राम होता है। इस परिंदे ने कई कुत्तों की जान ली है। नंबर 2, ग्रेट नॉर्थर्न लॉन।
ग्रेट नॉर्थर्न लॉन एक बहुत बड़ा गोताखोर परिंदा है। इसकी लंबाई 24 से 39 इंच होती है। नेज़ानुमा चोंच ग्रेट नॉर्थर्न लॉन की सबसे नुमाया खसूसियत है। ये ज़्यादातर मछलियों, परिंदों और खरगोशों का शिकार करता है। ये अपने शिकार को सर या गर्दन से निशाना बनाता है, जैसे बर्ड ईगल करते हैं। ये देखने में बहुत खूबसूरत परिंदा है, लेकिन ये खतरनाक भी बहुत है। नंबर वन, ईगल्स। दोस्तों, ईगल बड़ा इम्प्रेसिव और डेडली परिंदा है और ये दुनिया के हर हिस्से में पाया जाता है। ईगल्स बहुत बड़े जानवरों का शिकार करते हैं। ईगल बकरी का भी शिकार कर सकता है। ये पहाड़ी बकरियों को पकड़कर नीचे गिराता है और फिर उनको मारकर खाता है। इसके अलावा ईगल बिल्लियों और हिरन को उठाकर अपने घोंसलों में ले जाते हैं। ईगल्स हमारी दुनिया में सबसे खतरनाक परिंदों में से एक हैं। तो ये थे दुनिया के 10 खतरनाक तरीन परिंदे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी अगली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। इस वीडियो तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।